और फ्रेंड्स, मेरा ये देख पा रहे हैं आप सभी, ये देख किसी भी साइड मेरा मतलब मटकी नहीं लगाया हूँ। तो मैं फर्स्ट टाइम मेरा एवियर में या फार्म पे मैं मटकी लगाऊंगा। तो इस साइड पे, ठीक है, इस साइड पे ये जो पेड़ का जो मतलब ये खड़ा किया इसमें मटकी लगाएंगे, और उस साइड पे और ये दीवार का साइड पे इसके लिए ये पूरा मटकी लेके आया गया। 20 पीस मटकी लेके आया, ठीक है। और कुछ इस तरह छोटा साइज भी लेके आया। तो ये छोटा साइज के लिए हम अगले वीडियो में हम बता दूंगा ये छोटा साइज में क्या फ़ायदा है और क्या नुकसान है, ये देख सकते हैं आप, ठीक है।